वेलकम टू टेक ऑडियो चैनल में आप सभी को फिर से स्वागत है। आज लेकर आया हुआ हूँ यामाहा का स्टीरियो एम्पलीफायर 35 वाट पर चैनल। इसमें एक साथ 4 स्पीकर लगा सकते हैं। ये भी मोड है जिसमें ऑपरेट होता है। इसकी आउटपुट क्वालिटी एक्सीलेंट है, बेहतरीन। इसकी कंडीशन नीट एंड क्लीन है। आपको वीडियो में कैसा लग रहा है, ब्लैक कलर है ना, इसीलिए डिटेल्स थोड़ा मिसिंग लग रहा है, लेकिन फ़िलहाल जो है एकदम नीट एंड क्लीन है। ये काफ़ी हैवी वेट है। आपको अगर ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो भी कर सकते हैं। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, आप वहां जाके मैसेज भी कर सकते हैं। और आपको और भी ज़्यादा जानकारी चाहिए तो वहाँ पे कमेंट भी पूछ सकते हैं। वीडियो आपको कैसा लग रहा है आप हमें बता सकते हैं। आपका कोई ओपिनियन है तो भी आप कमेंट में सजेस्ट कर सकते हैं। इसमें ऑडियो क्लिप थोड़ी सी सुनाने की कोशिश करूँगी क्योंकि ज़्यादा साउंड नहीं सुना सकता हूँ मैं। वीडियो पे लाइक कमेंट शेयर करो। आपकी भाई की चैनल है, थोड़ा सपोर्ट भी करो, सब्सक्राइब भी करो। हम जो भी आइटम सेल आउट करते हैं वो DTDC पार्सल में सेल आउट करते हैं। कुरियर चार्जेस आपको देना पड़ेगा आइटम के बाद। हमारा कोशिश ये है कि आप तक पहुँचे बिना डैमेज हुए। और भी बहुत सारा आइटम आया हुआ है, जल्द से जल्द वीडियो आने वाला है। आप चैनल पे बने रहिए और सपोर्ट कीजिए। हमारा एड्रेस आंध्र प्रदेश गुंटूर। कमेंट में ज़रूर बताइए आप कहाँ से वीडियो देख रहे हो। आप सब वीडियो पूरा देखो क्योंकि मैं छोटा वीडियो बनाता हूँ।